আজি আমি ডিসকশন করবা গোটে আপনার রিজনিং গোটে মক টেস্ট। তো বর্তমান আপনার এএস এক্সাম ম্যাক্সিমাম আপনার হাতে 70 ডে টাইম রহে। তো এই 70 ডে ভিতরে আমি আপনার এএস পাই যে রহলে কি মক টেস্ট সিরিজ বর্তমান প্রোভাইড করিবা, রিজনিং, ম্যাথ, জিকে এই টাইপ্র আপনার মক টেস্ট রহবে এবং ক্লাসেস মধ্যে আপনার কন্টিনিউ চালিব। দেখুন মু আপনার ম্যাথর 20টি, রিজনিং 20টি এবং আপনার জিকে 20টি সেট প্রোভাইড করিবি। এর পিডিএফ সমস্ত টেলিগ্রাম চ্যানেলে সেয়ার মধ্যে করে রাখবি। তো বোথ আপনার টেলিগ্রাম চ্যানেল জয়েন করতু এবং আপনার আমার চ্যানেল কু সবসক্রাইব করে মধ্য বেল আইকন দবাই কি অন করে রাখি থাকতো অল নোটিফিকেশন। হ্যাঁ, তো রিজনিং যে আমি আজ ডিসকশন করা ট্রাই করছি কে জায়গায় আপনার 25 নম্বর অফ কোশ্চিন নেইছি। তো রুল অ্যান্ড রেগুলেশন কই রাখুছি কে গোটে ঠিক হলে আপনার 1 মার্ক এবং ভুল হলে -0.25 মার্ক আপনার মানে কাটি দেবে। যেমতি কি আপনার এক্সামে যেমতি কি আপনার মানে দিওন্তি সেই টাইপ্র ফিলিংস আনিবা কো মু ট্রাই করুছি। কেতে মার্ক রাখুছতি সেইটা মধ্য কমেন্টরে ডেফিনেটলি জনাও। হল 25র আই থিঙ্ক যে পিলা মানে আজির কট অফ নবা 20, হল কট অফ হচ্ছে আপনার 20 মার্ক। যে পিলা মানে 20 মার্ক উপরে রাখছেন সেমানে ওয়ান টাইপ অফ কোয়ালিফাই করছেন এ টেস্ট। হল তো আজির ফার্স্ট কোশ্চিন দেখিবা। তো ফার্স্ট কোশ্চিন কোন দি দেখান্তু, আর ইজ দ্য ওয়ার্ড গিভেন বিলো ইন এ মিনিংফুল সিকোয়েন্স। তো আপনার এই জায়গায় 5টা ওয়ার্ড দিয়েছে, সে ওয়ার্ড কু আপনার গোটে মিনিংফুল সিকোয়েন্সে আপনার মানে তাকে সজাড়ি লেখিবার অছে। ফার্স্ট কোন দিয়েছে আপনার ওয়ার্ড, প্যারাগ্রাফ, সেন্টেন্স, লেটর আউ ফ্রেজ, কো মানে এর আনসার জানি সারে তো ফার্স্ট কমেন্টে জনাতো। এবং এর আনসার মু কুছি খাতা ও পেন মানে পেন অ্যান্ড পেপর ধরিকি বসন্তু। রাইট আনসার কু 1 মার্ক দেবে এবং ভুল আনসার কু -2.5 মার্ক কাউন্ট করি করি আগো বড়ি চলে। তো দেখুন ওয়ার্ড, প্যারাগ্রাফ, সেন্টেন্স, লেটর আউ ফ্রেজ দিয়েছে। তো এর ফার্স্ট আসবে কি আপনার লেটর আসবে, তো 4 নম্বর অপশনে লেটর আসবে। তারপরে আপনার কি আসবে ওয়ার্ড আসবে, তারপরে কি আসবে আপনার ফ্রেজ আসবে, ফ্রেজ পর কি আসবে সেন্টেন্স আসবে, সেন্টেন্স পর কি আসবে আপনার প্যারাগ্রাফ আসবে। তো 5 1 4 4 1 5 3 2, 4 1 5 3 2 অপশন ডি হয়েছে এর রাইট আনসার। দেখুন এটা তো হচ্ছে আপনার গোটে জেনারেল মেথড। যদি আপনার কোশ্চিন ন আসুছে কিপর ঢাবা মারি কোশ্চিন করবে এ জায়গায় দেখবে কি আপনার মানে জাঁপারছেন কি 4 শব্দের কমন অ তার মানে 4 ফার্স্ট আসব। তো সেপাই এ জায়গায় অলরেডি সে 4 কু সব জায়গায় মেনশন করে রাখছে। মতো তাপরে সর্চ করবার অনেক লাস্ট কু কি আসবার অছে, এ সেন্টেন্স দেখি কি মতো জনা পড়ে যাচ্ছে লাস্ট মোর কি আসব প্যারাগ্রাফ আসবার অছে, কি আসব প্যারাগ্রাফ আসব। তাহলে যদি লাস্ট কু প্যারাগ্রাফ আসব তাহলে অপশন এ অ্যান্ড অপশন সি র কিছু কাম নাই, তাহলে মোর অপশন বি হব কিংবা অপশন ডি হব। এইটা কুহতি অপশন এলিমিনেশন মেথড মাধ্যমে। এরপরে আপনার মানে ঢাবা মারিবে, ঢাবা মারিবে আপনার যদি লগ সপোর্ট করুব কি বি কু চুজ করবে কিংবা ডি কু চুজ করবে সেটা আপনার উপর ডিপেন্ড করে। নচে আপনার মানে দেখবে কি এর ভিতরে ডিফরেন্স কোণ অ 3 5, আগ 3 আসবে কি আগ 5 আসবে, বা সেই দুইটা ভিতরে আপনার কনফিউজ করাইবার আছে। যদি আপনার মানে ধরি পারলে 1 মার্ক ডেফিনেটলি পাইবে, কিপর এক্সাম রে ইজিলি ট্রিক রে করিবার আছে সেটা মধ্যে মু আপনাকে এই জায়গায় প্রোভাইড করছি। হ্যালো দেন দেখিবা কি আপনার নেক্সট কোশ্চেন, দ্য পজিশন অফ দ্য ফার্স্ট অ্যান্ড দ্য সেকেন্ড ডিজিট ইন এ নম্বর ইজ 9 4 3 1 6 8 7 5 আর ইন্টারচেঞ্জ, সিমিলারলি দ্য পজিশন অফ থার্ড অ্যান্ড ফোর্থ ডিজিট আর ইন্টারচেঞ্জ অ্যান্ড সো অন। এ জায়গায় কোণ কৌছে না আপনার ফার্স্ট আর সেকেন্ড লেটার চেঞ্জ হল, কেউ লেটার না 9 4 3 1 6 8 7 5, এরপরে কোণ হচ্ছে সিমিলারলি আপনার থার্ড ফোর চেঞ্জ রইব। এ জায়গায় রহলে কি আপনার থার্ড ফোর রহলে থার্ড ফোর ফিফথ সিক্স আর সেভেন্থ এইট এ মানে পরস্পর ইন্টারচেঞ্জ হয়েছে। হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং উইল বি দ্য থার্ড, হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং উইল বি থার্ড টু দ্য লেফট অফ দ্য সেভেন্থ ডিজিট ফ্রম দ্য লেফট এন্ড আফটার দ্য রিআরেঞ্জমেন্ট। তো আপনি যেটা রিআরেঞ্জমেন্ট করবে তো লেফট এন্ড রু সেভেন্থ ডিজিটটা র থার্ড ডিজিট নম্বর কি রহে বা সেইটা হি আপনাকে জনাইবার আছে। ওকে সিমিলারলি আপনার ইন্টারচেঞ্জ করিবার অছি তো আরামে আপনার মানে এখন ইন্টারচেঞ্জ করিপারিবে, এমতি নুহ কি আপনার মানে এখন ইন্টারচেঞ্জ করিপারিবে না কোণ অছি কি ইন্টারচেঞ্জ করিবার অছে। তো আপনার কইলে কি ফার্স্ট সেকেন্ড রিপ্লেস হইজো, তাহলে এটা হইজো 4 9 হইজো, 1 3 হইজো, 8 6 হইজো, 5 7 হইজো, বাস এতিকি হবো। তো ইন্টারচেঞ্জ হেলা পরে লেফট এন্ড রু দেখো এইটা হচ্ছে মোর লেফট এন্ড, এইটা হচ্ছে মোর রাইট এন্ড, লেফট এন্ড রু সেভেন্থ পজিশন, সেভেন্থ পজিশন কি রইলে আপনার 5 5 র লেফট কু থার্ড পজিশন কি 1 2 3, থার্ড পজিশন কি রয়েছে আপনার 3 রয়েছে, অপশন 3 অছি কি না তো মু কোন কলি অপশন ডি কু চুজ কল। তারপরে নেক্সট কু দেখিব, হাউ মেনি সচ ডিজিট আর দেয়ার ইন দ্য নম্বর 5 8 3 4 6 1 9, ইচ অফ হুইচ ইজ অ্যান
सॉरी भूल गई, व्हिच इज एज फार अवे फ्रॉम द बिगनिंग ऑफ द नंबर एज व्हेन द डिजिट आर अरेंज्ड इन असेंडिंग ऑर्डर विद इन द नंबर। देखो तो से कौन कहूँ कि हाउ मेनी सच डिजिट आर देयर इन द नंबर, ए नंबर रे केतो टाइप रे डिजिट अछि, इच ऑफ व्हिच इज, इच ऑफ व्हिच इज माने प्रत्येक नंबर बिगनिंग रु जेतिके दूर रे अछंती नंबर को असेंडिंग ऑर्डर रे सजेला पर मध्य सेतिके दूर रे रहिबे। क्वेश्चन एति दै छी, बस आपन को काउंट करिवार अछि, आंसर को फाइंड आउट करिवार अछि। देखो तो ए टाइप रो क्वेश्चन आपन माने करिये कि परे नॉर्मली आपन माने को नंबर को लिखि रखबे 5 8 3 4 6 1 9 जितनो मको असेंडिंग ऑर्डर रे सजेबे, असेंडिंग ऑर्डर अर्थ कोन सान रु बडो सबटा सान संख्या के आसीबो 1 आसीबो तापर के आसीबो 3 आसीबो तापर 4 आसीबो तापर 5 आसीबो तापर 6 आसीबो तापर 8 आसीबो तापर 9 आसीबो। ए जगह रे क्वेश्चन आपन बुले कि तो कहि देला कि व्हिच इज एज फार अवे माने एज फार अवे फ्रॉम द बिगनिंग, बेले बेले कहिबो कि सेमान तार ओरिजिनल पोजीशन को चेंज करिवे नाही, सिंपल वर्ड कहिबो कि सेमान तांगर ओरिजिनल पोजीशन को चेंज करिवो नाही। तो ए जगह देखंतु कि 6 6 तो पोजीशन चेंज करू नाती, 9 9 भी पोजीशन चेंज करू नाती, ता माने ये फास्ट रु जति कि बिगनिंग रु जति कि डिफरेंस सब थिले जति कि दूरता रे थिले ए माने बे बिगनिंग रु सेति दूरता रे वर्तमान भी अछंदे। तले एमति केतरा नंबर मोर देखा जाउचे ता दुईटी नंबर देखा जाउचे, ऑप्शन सी हेच वेर राइट आंसर बुझेला। तापर देखै नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी सच पेयर ऑफ डिजिट आर देयर इन द नंबर 531468, ईच ऑफ व्हिच हैज एज मेनी डिजिट बिटवीन देम इन द नंबर एज व्हेन द डिजिट आर असेंडिंग इन अरेंज इन डिसेंडिंग ऑर्डर विद इन द नंबर। ए जगह सिमिलर क्वेश्चन अच्छे, बस क्वेश्चन टी बुले कि ना ये क्वेश्चन को आपण मैंने आराम करेंगे। तो से कौन कहला कि ये जो पेयर नंबर सब रही है, ये पेयर नंबर रही है, ये पेयर नंबर भितर जो जो मान दूरता जीक अच्छा या डिसेंडिंग ऑर्डर ऑर्डर देखिए डिसेंडिंग ऑर्डर में सजेला एमती केतटा पेयर नंबर आसवे कि जे कि जे मान भर डिजिट मध्य सेम है, बस ये। तो फर्स्ट मत क्वेश्चन लिखबार अच्छे के 5 3 1 4 6 8 मको डिसेंडिंग ऑर्डर सजेबी, तो फर्स्ट मोर के आसीबो 8 आसीबो तापर 6 आसीबो तापर 5 आसीबो तापर 4 आसीबो तापर 3 आसीबो तापर 1 आसीबो। तल ए जगह देखो तो 31 पाखा बाकी अछंती, ए जगह रे भी 31 पाखा बाकी अछंती, तल मोर फर्स्ट पेयर के आसी गला 3 आ 1 आसी। नेक्स्ट देखिबा नेक्स्ट पेयर के 6 एंड 8, ए जगह रे भी अपन 6 एंड 8 आसीले, सेकंड पेयर आसीले 6 एंड 8, ए दीटा तो मते आराम रे देखा जाउछ। देखो एग्जामिनर आपन को से भूल करबा को हिंदी ए जगह देखो तो फर्स्ट दिस 1, तो आपन कहबे कि आपन जदि देखिबे 1 देखा जाउछ 1 टिक करि आसी, तापर दीटा बार बल दीटा भी टिक करि आसी नाही, सब बले ट्राई करबे कि आउ को नंबर भीतर दूरता सेम अछि कि। वर्तमान देखो तो ए जगह 3 आ 6 भीतर दूरता जति कि अछि, ए जगह रे भी 3 आ 6 भीतर दूरता सेति कि अछि नै कहतो, बिल्कुल सेम ठीक अछि। तर मोर आउ गोटे पेयर के आसल 3 आ 6, तर जदि 6 आ 8 भीतर दूरता सेम अछि तर 3 आ 8 भीतर दूरता सेम होबो कि नै, तर मोर आउ गोटे पेयर आसला के 3 आ 8, तो केतरा पेयर टोटल मोर आसी गले, केतरा नंबर आसी गले ना 4, ऑप्शन सी एज वेर राइट आंसर। एतो एथि क्लियर हला, पांच नंबर को जीवा। देखो ये टाइप रो क्वेश्चन भी इंपोर्टेंट रहै छै, के कहा को फॉलो कला, के कहा को प्रेसिडेंट कला, ए टाइप रो क्वेश्चन को आपन मान केबिन करे, ये आपन गोटे सीरीज दे दै छै हला, आर सबुठार शॉर्टकट ट्रिक देखबे ए क्वेश्चन को देखु देखु आथिर आपन को सबुठार कम नंबर के रिपीट हेला बले लागु छै, आथिर नंबर सबुठार कम आसला बले लागु छै। देखो तो नंबर गोटे आसे, दीटा आसी छै, तीनटा चारटा नंबर, पांचटा नंबर देखा जाउ छै, सिंबल एथरी टिक अधिया म देखा जाउ छी, गोटे दीटा तीनटा चारटा पांचटा आज वेला। देखो तो आपन को नंबर आ सिंबल समान रह छै, तो ट्राई करिवे कि सबुत बेले सिंबल को टिके फोकस करिया पाई, सिंबल हो नंबर हो, कारण से बड़ा जणा पड़ि जिवो कि कोटा आपन को कम अछि कोटा अधिक अछि, हमें तार अकॉर्डिंग टू करिवा क्वेश्चन हला। ए जगह रे क्वेश्चन कोन दै छै ना, हाउ मेनी सच कंसोनेंट आर देयर इन द अबव सीक्वेंस ईच ऑफ व्हिच इमीडिएटली, ईच ऑफ व्हिच इमीडिएटली प्रेसिडेड बाय कंसोनेंट एंड इमीडिएटली फॉलोड बाय अ सिंबल। तो देखो तो आपन को ये जो स्टेटमेंट दे छि ना, ये स्टेटमेंट एते बड़ जिंस को आपन खाली सिंपल शॉर्ट तीनटा वर्ड आपन को रिप्रेजेंट करिवार छै, केमिति किए आगो किए पछो किए मझ, आगो पछो मझ तीनटा का लिखिवार छै। तो ए जगह आपन कोन हबो ता गोटे कंसोनेंट कहा को फॉलो करिवो, कंसोनेंट कहा को फॉलो करिवो, कंसोनेंट कहा को फॉलो करू छै, ए जगह रे सिंबल को फॉलो करू छै, ताले आपन को कंसोनेंट रहिला
ଇଏ କାହାକୁ ଫଲୋ କରିବ ନା ଗୋଟେ ସିମ୍ବଲକୁ ଫଲୋ କରିବ, ଆଉ କାହାକୁ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ କରିବ ନା କନସୋନାଣ୍ଟକୁ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ କରିବ, ମାନସକୁ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ କରିବ। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମକୁ ଦେଖିବାର ଅଛି ଏଇ ଲେଟ ଏଇ ଯେଉଁ ସିରିଜ ଭିତରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗୋଟେ କନସୋନାଣ୍ଟ ଆସିବ, ତାପରେ ଗୋଟେ କନସୋନାଣ୍ଟ ଆସିବ, ତାପରେ ସିମ୍ବଲ ଆସିବେ। ତାହେଲେ ମୋତେ ଯଦି ଏହାକୁ ଖୋଜିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଫାର୍ଷ୍ଟ କାହାକୁ ଫୋକସ୍ କରିବି, ତ ମେ ବି ମୋର ଲେଟର ଗୁଡ଼ାକ ଅଧିକା ହେଇଥାଇପାରେ କିନ୍ତୁ ସିମ୍ବଲ କମ୍ ହେଇଥିବ ନା, ତ ମୋତେ ଆଦେହରେ ସିମ୍ବଲକୁ ସବୁ ଫୋକସ୍ କରିବାର ଅଛି। ତ ଏ ଜାଗାରେ ସିମ୍ବଲ, ତ ସିମ୍ବଲ ପଛରେ କି ଆସି ଡିଜି ଚାର୍ଜ କାଟି ଦିଅନ୍ତୁ, ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣ ସିମ୍ବଲ, ସିମ୍ବଲ ପଛରେ କି ଆପଣ ଅଛି କନସୋନାଣ୍ଟ ଅଛି, ତା ପଛରେ କି ଅଛି କାଟି ଦିଅନ୍ତୁ, ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣ ସିମ୍ବଲ, ସିମ୍ବଲ ପଛରେ କି ଅଛି କନସୋନାଣ୍ଟ ଅଛି କିନ୍ତୁ ତାପରେ ଡିଜିଟ ଅଛି କାଟି ଦିଅନ୍ତୁ। ତାହେଲେ ଏମିତି କେତେଟା ପେୟାର ପାଇଲେ, ଟୋଟାଲ ଜିରୋ ପେୟାର ପାଇଲେ, ଓନଲି ଅପସନ କାଟିଲେ ସଇଲା, ଆଉ କିଛି ଦରକାର ନାହିଁ। ଏ ଜାଗାରେ ବି ଆପଣଙ୍କର ଅଛି ଆର୍ ଦି ରେଟ ଡଟ୍ ପରେ କନସୋନାଣ୍ଟ ଅଛି, କନସୋନାଣ୍ଟ ପରେ କିନ୍ତୁ କିଏ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର ପରସେଣ୍ଟେଜ ଅଛି ବା ସିମ୍ବଲ ଅଛି, କାଟିଦେଲେ ଏଇ ପରିସରରେ କାଟିକି ଆପଣମାନେ ଆନ୍ସରକୁ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ କରିପାରିବେ। ଫାର୍ଷ୍ଟରୁ ଆଇ ହୋପ୍ ଆପଣମାନେ ଏ ପାଞ୍ଚରୁ ପାଞ୍ଚ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର କରି ସାରିଥିବେ। ତାପରେ ଦେଖିବେ ନେକ୍ସଟ, କନସିଡର ଦ ଆବୋଭ ସିରିଜ, ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ବି ସେଇ ଟାଇପ୍ର ସିରିଜ ଗୋଟେ ଦେଇଛି। ଇଫ୍ ଦ ଲାଷ୍ଟ ଲେଟର ହାଫ୍ ଇଜ୍ ରିଭର୍ସ, ତା ମାନେ ଆର ଲାଷ୍ଟ ଯେଉଁ ଲେଟର ଗୁଡ଼ା ରହିଲା ହାଫ୍, ସେମାନେ କ'ଣ ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର ରିଭର୍ସ ହେଇଯିବ, ହେଲା। ଦେନ୍ ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିମ୍ବଲ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ବି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ବାଇ ଏ ଲେଟର ଆଣ୍ଡ ଫଲୋଡ୍ ବାଇ ଏ ଡିସେଣ୍ଟ, କ'ଣ ଦେଇଛି ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିମ୍ବଲ, ତାହେଲେ କେତେଟା ସିମ୍ବଲ ଏମିତି ଅଛନ୍ତି ଯେ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ କରିବେ ଗୋଟେ ଲେଟରକୁ ଆଉ ଫଲୋ କରିବେ କାହାକୁ ଗୋଟେ ଡିସେଣ୍ଟକୁ। ତାହେଲେ ଏଇ ଯେଉଁ ସିକ୍ୱେନ୍ସଟା କେମିତି ହେଉଛି ମୋତେ ଫାର୍ଷ୍ଟ କୁହନ୍ତୁ, ତ ନା ମୋର ଗୋଟେ ଏକ ସିମ୍ବଲ ରହିବ, ସିମ୍ବଲ କାହାକୁ ଫଲୋ କରିବ, ଗୋଟେ ଡିଜିଟକୁ ଫଲୋ କରିବ, ଏ ଯେଉଁ ସିମ୍ବଲଟା କାହାକୁ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ କରିବ ନା ଲେଟରକୁ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ କରିବ। ସେ ଲେଟର ଆପଣଙ୍କର ଏ ଜାଗାରେ ଭାୱେଲ ବି ହେଇପାରେ, କନସୋନାଣ୍ଟ ବି ହେଇପାରେ, ଏମିତି ମାନେ ନାହିଁ କି ଖାଲି ମୋର ଭାୱେଲ ହବ କି ଖାଲି ମୋର କନସୋନାଣ୍ଟ ହବ। ଯଦି ଏ ଜାଗା ଲେଟର ଜାଗାରେ ଦେଇଥାନ୍ତା କି କନସୋନାଣ୍ଟ ଭାୱେଲ, ତାହେଲେ ତା ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଆମେ କରିଥାନ୍ତୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ, ବୁଝିହେଲା। ତ ଏ ଜାଗା ଯେଉଁ ଦେଇଛି ଆପଣ ଲେଟର ସିମ୍ବଲ ତାପରେ ଡିଜିଟ ଦେଇଛି, ତ ଏ ଜାଗାରେ ମୋତେ ଦେଖିବାକୁ କାହାକୁ ଫୋକସ୍ କରିବା, ସିମ୍ବଲକୁ ଫୋକସ୍ କରିବା। କିନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ ଆଉ ବି ଗୋଟେ ଟର୍ମ ଆଣ୍ଡ କଣ୍ଡିସନ ଆପ୍ଲାଏ କରିଛି କି ଆପଣଙ୍କର ହାଫ୍ ଲେଟରଟା ରିଭର୍ସ ହେଇଯାଉଛି, ହାଫ୍ ଲେଟରଟା ରିଭର୍ସ ହେଇଯାଉଛି। ଆପଣ କହିବେ ସାର୍ ଯେହେତୁ ହାଫ୍ ଲେଟର ରିଭର୍ସ ହେଇଯାଉଛି, ମୋତେ ପୁରା କ'ଣ ତାକୁ ରିଭର୍ସ କରିକି ଲେଖିକି ତାପରେ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ବିଲକୁଲ ରିଭର୍ସ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ, ହାଫ୍ ଲେଟର ରିଭର୍ସ ହେଇଛି ତ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏଇଟା ଅଧା ଯାଏଁ କାଉଣ୍ଟ କରିଦିଅ, ତ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ଇଏ ହେଲା ବୋଧେ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ତା ମାନେ ଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ହାଫ୍ ଲେଟର ଆସୁଛି, ଇଏ ହଉଛି ଆଉ ହାଫ୍ ଆସୁଛି, ବାସ୍ ସେତିକି ହେଲା, ଇଏ ହାଫ୍ ସିଏ ହାଫ୍ ଦୁଇଟା ହାଫ୍ ଆପଣଙ୍କର ଆସିଗଲା, ହେଲା। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆପଣ କରିବେ କି ଦେଖନ୍ତୁ ଇଏ ହାଫ୍ରେ କୋଉ ଟାଇପ୍ର ଲେଟର ସିମ୍ବଲ ଡିଜିଟ ଅଛି, ଲେଟର ସିମ୍ବଲ ଡିଜିଟ ଅଛି, ବାସ୍ ତାକୁ ହିଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଫଲୋ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣ କ'ଣ ଆସିଲା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୁଁ କାହାକୁ ଦେଖିବି କହିଲି କି ଆପଣଙ୍କୁ ସିମ୍ବଲକୁ ଦେଖିବା, ତ ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କ ସିମ୍ବଲ ଆସିଛି, ସିମ୍ବଲ ପରେ କି ଅଛି ଗୋଟେ ଡିଜିଟ ଅଛି, ସିମ୍ବଲ ପୂର୍ବରୁ କି ଅଛି ଲେଟର ଅଛି, ତାହେଲେ ଆମର ଗୋଟେ ପେୟାର ବନିଗଲା। ଟିକେ କଲର୍ ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ କରିଦେଲେ ହବ, କଲର୍ଟା କେମିତି ଚେଞ୍ଜ ହବ, ଆକ୍ଚୁଆଲି କଲର୍ଟା ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ କରିବ ନାହିଁ, କଲର୍ଟା ଚେଞ୍ଜ କରି ହେଉନି, ଓକେ ଚଳିବ। ଏ ତାହେଲେ ଏଇ ଯେଉଁ ମୋର ରହିଲା କି ଆର୍ ଷ୍ଟାର୍ ଟୁ, ଇଏ ଗୋଟେ ରହିଲା ଆର୍ ହାସ୍ ଟୁ ଗୋଟେ ପେୟାର ଆସିଲା, ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଏ ଜାଗାରେ ସିମ୍ବଲ ରହିଲା କିନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ କାଟି ଦିଅନ୍ତୁ, ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣ ସିମ୍ବଲ ରହିଲା କାଟି ଦିଅନ୍ତୁ, ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କ ଲେଟର ଡିଜିଟ ଅଛି ନାହିଁ, ଓକେ ମୁଁ କ'ଣ କରିବି ଆକୁ ଯଦି ରିଭର୍ସ କରିବି, ଆକୁ ଯଦି ମୁଁ ରିଭର୍ସ କରିବି, ତ ମୋର ଫାର୍ଷ୍ଟ କିଏ ଆସିବ ଗୋଟେ କୁହନ୍ତୁ, ଦେଖନ୍ତୁ ଯଦି ଇଏ ନର୍ମାଲି ଥାଆନ୍ତା, ଯଦି ଇଏ ପ୍ଲେନ୍ ହିସାବରେ ଥାଆନ୍ତା, ଏ ଜାଗାରେ ମୋର ଲେଟର ଦେଖାଉଛି, ଏ ଜାଗାରେ ମୋର କ'ଣ ସିମ୍ବଲ ଦେଖାଉଛି, ଏ ଜାଗାରେ ମୋର ଡିଜାଇନ୍ ଦେଖାଉଛି, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଆକୁ ରିଭର୍ସ କରିଦେବି ନା, ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୋର କିଏ ଆସିବ ୱାନ୍ ଆସିବ, ତାପରେ ଆର୍ ଦି ରେଟ୍ ବା ସିମ୍ବଲ ଆସିବ, ତାପରେ ମୋର ଇଏ ଆସିବ, କ'ଣ ଆସିବ ନା ଆପଣଙ୍କର କ୍ୟୁ ଆସିବ, ଲେଟର ଆସିବ, ତ ଏଇଟା ବିଲକୁଲ ହେବନି, ରିଭର୍ସ ହେଲା ପରେ ଏଇଟା ହେବ ନାହିଁ। ତାହେଲେ ରିଭର୍ସ ହେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆପଣଙ୍କର ୱାନ୍, ତାପରେ ଆର୍ ଦି ରେଟ୍ ଆସିବ, ତାପରେ କ୍ୟୁ ଆସିବ, ତାପରେ ଏଲ୍ ଆସିବ, ତ ଏଇଟା ତ ଆପଣଙ୍କର ଓଲଟି ଗଲା ନା, ଏଇଟା ହେଉଛି ଲେଟର ସିମ୍ବଲ ଡିଜିଟ, କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ଆସିଗଲା ଡିଜିଟ ସିମ୍ବଲ ଲେଟର, ତ ଏଇଟା ତ ବିଲକୁଲ ହେବନି ନା। ତାହେଲେ ଆପଣ କେତେଟା ପାଇଲେ, ଗୋଟିଏ ହିଁ ପାଇଲେ ନା, ଅପସନ୍ ଡି ହେବ ନା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଯେଉଁ ଟାଇପ୍ର ଆପଣ କହୁଛି ଯେଉଁଟାରେ ଭୁଲ ହେବ, ଏ ଜାଗାରେ ଗୋଟେ ପିଲା ଦେଖିବ ଯଦି କି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖିବ କି ଏ ଜାଗାରେ ଅଛି, ଏ ଜାଗାରେ ଯୋଉଟା ଦେବ, କାରଣ ଏ ଜାଗାରେ ହେଉଛି ହାଫ୍ ଲେଟର ରିଭର୍ସ ହେବାର ଅଛି, ଯେତେବେଳେ ରିଭର୍ସ ହେଇଯିବ ଏ ଓଲଟି ଯିବ। ତାପରେ ଦେଖିବା କି ଡିରେକ୍ସନ, ଏଇଟା ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଇଜି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ହୋଇଛି, କିନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଟିକେ କନଫ୍ୟୁଜ୍ କରିକି ହିଁ ଯିବ,
ए जगह रे आपन को कंफ्यूज कर के जीव कोन दिस क्वेश्चन देखु तो आफ्टर वॉकिंग 6 किलोमीटर आई टर्न टू द राइट एंड देन वॉक 2 किलोमीटर ताले मु 6 किलोमीटर जाई छी को डायरेक्शन रे भी देनी नै ओके चलिवो आफ्टर देन आई टर्न टू द लेफ्ट तापर मु कोन गली लेफ्ट को टर्न कर एंड वॉक 10 किलोमीटर तापर मु चाली केते किलोमीटर 10 किलोमीटर चलेले इन द एंड आई वाज मूविंग टुवर्ड्स द नॉर्थ सेसर मु को डायरेक्शन मु पुर छी नॉर्थ डायरेक्शन मु पुर छी फ्रॉम व्हिच डायरेक्शन डिड आई स्टार्ट माय जर्नी ताले मु को डायरेक्शन रो मो जर्नी टा को आरंभ करछु फ्रॉम व्हिच डायरेक्शन हैला मु को डायरेक्शन मु यात्रा आरंभ करछु को डायरेक्शन मु यात्रा को आरंभ करछु सेटा होची इंपोर्टेंट एट लास्ट टर्न पॉइंट होची वेरी वेरी कंफ्यूज हे मैंने आंसर फास्ट करन दो आंसर सरीला ओके आंसर सरीला ओके देखिबा केते जन कर जो माने भी नॉर्थ करिछन्ति से मानकर सुंदर भाबे बुलाओ कहीं जब कर देखो ये जगह दे आफ्टर वॉकिंग 6 किलोमीटर मु को डायरेक्शन यात्रा आरंभ कर छी जाने एटा को आपन कर जो रहले कि रोटेशन मेथड हिसाब रे करियो चाहले भी करि पारिबे हैला रोटेशन मेथड भी करियो चाहले भी करि पारि रोटेशन मेथड को कि हम देनी को डायरेक्शन मु यात्रा आरंभ करली किंतु को डायरेक्शन रे पहुंच छी सेटा दे छी किंतु आपन को एग्जाम रे कोन दिए कि बेले बेले दे दिथिबो कि मु ए डायरेक्शन आरंभ करली को डायरेक्शन पहुंच से दिए ना किंतु ए जे उल्टाडा दे छी उल्टा तो किछ नै मु अज्यूम करियो एको बोलते अज्यूम बेस्ड प्रॉब्लम मु अज्यूम करू छी कि मु सपोज ईस्ट दिगे रे यात्रा आरंभ करू छी को डायरेक्शन रे ईस्ट डायरेक्शन जाय छी केते किलोमीटर जाय छी 6 किलोमीटर जाय छी 6 किलोमीटर गला पारे तापर मु कोन करछी राइट को टर्न करछी तला बर्तन मु राइट को टर्न करले केते किलोमीटर 2 किलोमीटर राइट को टर्न करले एंड देन वॉक 2 किलोमीटर तापर मु कोन करछी 2 किलोमीटर चली छी आफ्टर दैट आई टर्न टू माय लेफ्ट तापर मु कोन करछी मु लेफ्ट को चली छी बर्तन मु ए डायरेक्शन आछी तो मु लेफ्ट ऑब्वियसली ए डायरेक्शन टा रहइबो बर्तन केते किलोमीटर चली 10 किलोमीटर चले इन द एंड आई वाज मूविंग टुवर्ड्स नॉर्थ तले मु बर्तन एक्चुअली को दिरे चालू छी मते के को माने कहि परिबे को डायरेक्शन चालू छी एक्चुअली एटा छ मोर ईस्ट डायरेक्शन ने चालू छी को डायरेक्शन चालू छी ईस्ट डायरेक्शन ने चालू छी हला किंतु क्वेश्चन ने कहि छी कोन कि मु को डायरेक्शन चालू छी नॉर्थ डायरेक्शन ने चालू छी तले ए छे कारे मु लिखि परिबे ईस्ट बेकम सॉरी नॉर्थ बेकम ईस्ट बा अपन कर नॉर्थ डायरेक्शन टा मो अकॉर्डिंग हे जाउ छी ईस्ट बा ईस्ट डायरेक्शन टा मु जोडा नउ छी सेटा वास्तव रे उच को डायरेक्शन टा नॉर्थ डायरेक्शन तले मु जो कहली कि मु जर्नी टा आरंभ करी छी को डायरेक्शन रे ईस्ट डायरेक्शन को मु यात्रा आरंभ करी छी ईस्ट डायरेक्शन को मु यात्रा आरंभ करी छी ईस्ट डायरेक्शन को आ रु दिटा को अलग अलग दिनस टू एंड फ्रॉम आर टू डिफरेंट डिफरेंस थिंग ए जगह दे छी कि फ्रॉम व्हिच डायरेक्शन दे छी टू व्हिच डायरेक्शन देनी मु को डायरेक्शन रु यात्रा आरंभ करी छी मु को डायरेक्शन को यात्रा आरंभ कर छी दिटा हला देखो तो तले वर्तमान मोर कोन हेगला मु ए जगह ईस्ट डायरेक्शन पाई छी किंतु अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एक्चुअली मोर ईस्ट होउ छी कोटा नॉर्थ डायरेक्शन तले मु यात्रा आरंभ जाउ छी को दिग रे ता नॉर्थ दिग को जाउ छी तले नॉर्थ दिग को मु जाउ छी को दिग रु मु यात्रा आरंभ करू छी को दिग रु यात्रा आरंभ करू छी ना साउथ रु मु नॉर्थ को जाउ छी साउथ रु मु नॉर्थ को जाउ छी तो ऑप्शन बी हि जो है राइट आंसर एटा हो छी छोटो जिंस किंतु बुझिवार अछि एटा देन देखियो एटा इंपोर्टेंट अछि एटा वॉच प्रॉब्लम टिके इंपोर्टेंट रहै छै ए वॉच रीड गोटे घंटा अपन को गोटे रीड दउ छै केते ना 4 घंटा 30 4:30 दै छै इफ द मिनिट हैंड पॉइंट ईस्ट मिनिट हैंड कोड के पॉइंट कोछि ना अपन को ईस्ट को पॉइंट कोछि मिनिट हैंड कोड के पॉइंट कोछि अपन को ठीक अछि मिनिट हैंड अपन को ईस्ट को पॉइंट करू छ तले 4:30 से तले हे छै 4:30 से तले हो छै घंटा तले को मिनिट घंटा कोड थिबो 6 कोड थिबो 6 टा एक्चुअली कोड रहै बला था साउथ डायरेक्शन रहै बला था से कहि छै को डायरेक्शन छै ईस्ट डायरेक्शन रहै छै इन व्हाट डायरेक्शन विल द आवर हैंड पॉइंट एट 7:30 तले 7:30 रे अपन को आवर हैंड टा कोठी रहिबो बस मोर घंटा टा फॉर्मेशन हे गेला घंटा टा फॉर्मेशन हे गेला 7:08 दै छै 7:30 रे मोर घंटा कोन रे को रहिबो 7:08 मछि रहिबो तले जे 7:08 मछि टा हो मोर को डायरेक्शन साउथ ईस्ट डायरेक्शन ऑप्शन सी इज योर राइट आंसर साउथ ईस्ट डायरेक्शन ऑप्शन सी इज योर राइट आंसर तापर देखा नेक्स्ट डायरेक्शन सरीला तापर आसी होला कि आपन को ब्लड रिलेशन टाइप रे क्वेश्चन पॉइंटिंग ए फोटोग्राफर गोटे फोटोग्राफर को पॉइंट करके एक्स सेड टू हिज फ्रेंड एक्स ता फ्रेंड को कहूची एक्स फ्रेंड टू हिज फ्रेंड फ्रेंड वाई एक्स ता फ्रेंड वाई कहूची
she is the only daughter of the father of my mother. Hello, how X is related to the photographer? Tell X is a photographer, sir. Kipori related. बस ये कि आंसर फास्ट जाना तो आंसर फास्ट जाना तो कि डॉटर हबो कि अपन सन हबो कि निफी रहबो कि अपनकर कैन नॉट डिसाइड जो माने भी कैन नॉट डिसाइड करे ना गोटे करताली दिया जाओ समस्त गोटे करताली क्लैपिंग क्लैपिंग गोटे कमेंट बॉक्स रे क्लैपिंग दरकार जो माने ऑप्शन डी देले ना गोटे क्लैपिंग दरकार कारण सुंदर भाव 0 मार्क पाइबे देखो ए क्वेश्चन करियो कोन करबा पॉइंटिंग टू ए फोटोग्राफ एक्स कहूचे She is the only daughter of the father of my mother. My mother, My mother kiye father. My mother father, father only daughter. Hala, she is the only daughter of my, of the father of my mother. To mo maro bapan koro gote matra jio hochanti she. मो मार बापा को गोटे मात्र झीव छथि से ता माने इनडायरेक्टली से का विस्तार कहू छ ता बो विस्तार कि कहू छ सॉरी वाला कथा ए जगह हम पाई गेले रिलेशन हाउ एक्स इज रिलेटेड टू द पर्सन तले एक्स ता ये पर्सन साथे कि पर रिलेटेड था आपण माने कहबे कि सर ए जगह हम तो एक्स और जेंडर जानि पारु एक्स मेल कि फीमेल हम जानि पारु तले हम केम दे डिसाइड पड़ देखन तो बाबू माने मा माने ए जगह रोटे जिंसो देई छि कि हिज देई छि आपण माने हिज ता कोट लगेबे कोतु ता हिस्ट कोड लगेबे मेल ना फीमेल पकरे मेल पकरे ना एक्स ता फ्रेंड को होछ ना एक्स सेड टू हिज फ्रेंड तले हिज से होतै छटा कोन रहला अपन मेल ही रहइबो ना त जदी मेल रहला एक्स जदी पुओ हैला तले सेटा कोन रहइबो सेटा मा होछ तले ये ता सेतर के रिलेटेड रहइबो सेटा पुओ हो ऑप्शन बी होवा राइट आउट नेक्स्ट क्वेश्चन वीना हु इज द सिस्टर इन लॉ ऑफ अशोक वीना होछ अशोक रा सिस्टर इन लॉ इज द डॉटर इन लॉ ऑफ कल्याणी कल्याणी रा होछ डॉटर इन लॉ धीरज इज द फादर ऑफ सुदीप धीरज होचे सुदीप्र बापा आउ सी होचे अशोक भाई के आपनक सुदीप हाउ कल्याणी इज रिलेटेड टू अशोक ताले कल्याणी अशोक सतरे की फॉर रिलेटेड एटा मते बहुत बड़ा क्वेश्चन छ ब्लड रिलेशन अछि फैमिली ट्री टाइप रो रही जो कले बेटर हो न कले बेटर आपन जो टाइप रो आसीबो सही हिसाब रे परबे जो टाइप रे आसीबो बिना देछि ना बिना देछि ना बिना होची आपन को सिस्टर इन लॉ ताले बिना रहउ कोन आपन को फीमेल हैला अशोक अशोक होची अशोक होची अशोक कोन मे जगह जानि अशोक कथा छाडी दे अशोक रो मेल फीमेल हम ए जगह डिटरमाइन करि परिबा नाही कारण अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देइनी ना अशोक मेल कि फीमेल हम केमदि कहबा के अशोक मेल बेलिका ए जगह हम कहि परिबा ना आगो बढिबा तर ए बिना होची डॉटर इन लॉ कहर ना कल्याणी रो कल्याणी रो डॉटर इन लॉ हैला कल्याणी रो डॉटर इन लॉ कल्याणी जगह मेल की फीमेल हमें कही परिवा कि कही परिवा ना ता पर देछि के सुदीप ते होची कारो धीरज रो पुओ बा धीरज होची कारो सुदीप रो बाप एवं सुदीप होची कार अशोक रो एकमात्र भाई तल ए जगह रे सुदीप जेहेतु अशोक रो एकमात्र भाई तले सुदीप बा बिना स्वामी स्त्री रहिबे सुदीप आसी गेलै ए जगह रे सुदीप रो बाप होची के सुदीप रो बाप होची धीरज धीरज सुदीप रा बापा धीरज एवं सुदीप रा मां कल्याणी नो सीरियल ये दिजन बर्तन हस्बैंड वाइफ हे कि नै ए जगह रे एक्चुअली अपन को जदी एग्जामिनर आउट ए बुलिंग के क्वेश्चन दे थांदा ना ए जगह दे दे थांदा कि आपनकर नन ऑफ दिस दे थांदा आउट दे जगह दे थांदा कि सपोज ही दे थांदा कि नन ऑफ दिस थाउ आउट दे थांदा सी एंड डी कैन नॉट डिटरमाइन हला सी एंड डी कैन नॉट डिटरमाइन तले आपन माने कहा को चूज कर थांदे देखि थांदे तले पचारिला कि बिना कहा से कल्याण से कि रिलेटेड ना सॉरी देन हाउ कल्याणी कल्याणी अशोक से कि रिलेटेड कल्याणी कल्याणी हूँ माँ तार कह अशोक ताले मदर हम तो ये जगह आप नन ऑफ दिस हम जब आप सी एंड डी था ना आप आंसर बिल्कुल सी एंड डी करते कारण जीतु ये गोटे फैमिली कथ कहे जो धीरज है बापा कल्याणी कौन हम माँ हम ना नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट आसीगला कि आप एमएल फिगर रिलेटेड सॉरी मुझे कहे मिरर इमेज रिलेटेड आसला मिरर इमेज रिलेटेड आसला मिरर इमेज को आपण माने चुटकी रे सॉल्व करियो तो क्वेश्चन कोन दिस देखो चूज द करेक्ट मिरर इमेज ऑफ द गिवन फिगर फ्रॉम द अमंग द फोर अल्टरनेटिव तो जो फोर अल्टरनेटिव भितरु आपण को कोटा करेक्ट फिगर रहयो ताको आपण माने चूज करिवार अछि तो देखो मिरर इमेज जेतले मु आपण को पढ़ै थिले मिरर इमेज रो टर्म एंड कंडीशन रूल एंड रेगुलेशन बिषय रे भी मु आपण को कहै छी
कौन कही मिरर इमेज सब कौन कैर सैड चेज कै आख इमेजा पाखे रूर इमेजा दूरे रहा तो मैंने ये जगह आप जो हाफ सर्कल रहा तो हाफ सर्कल तो पाखे रहा हाफ सर्कल तो पाखे रहा तो फर्स्ट हाफ सर्कल पाखे रहा कथा कितु ये जगह हाफ सर्कल तले रही है कि जगह हाफ सर्कल ऊपर काटि दिखा ए जगह हाफ सर्कल तले अच्छी कनसीडर करवा ए जगह हाफ सर्कल ऊपर अच्छी काटिदेव ए जगह आप हाफ सर्कल तले अच्छी आपको भी आम कनसीडर कर बर्तमान आम ऑप्शन टू कि ऑप्शन फोर मोर राइट आंसर हो पाए तापर मु कौन कै देखा कि जो ट्रायंगलटा देखो ट्रायंगलटा आप जो पैरेलल लाइन्स पैरेलल टाइप अच्छी ना ये जगह कि कौन कर डायरेक्शन रखुचे तो यहाँ तो बिल्कुल हमने काटि दिखाँ तो आप आंसर के फोर एच ऑप्शन डी हो राइट आंसर आप बारंबार मुझे जितकी भी आप मिरर इमेज क्वेश्चन करेंगे ना वन्स आपको देखे नि तो एका थे आप डाउट क्लियर रखें चूज द अल्टरनेटिव व्हिच इज क्लोजली रिजेंबल द मिरर इमेज ऑफ द गिवन कॉम्बिनेशन ओके आधे आपको मिरर इमेज विषय में देचे तो ये क्वेश्चन को मुझे खाली आखि मुझे भी खोलला बेलू आंसर सॉल्व हो जाए कारण ए जगह सब मुंड सरी मुंड तल को बड़ उपर सब कर पूरा तीन टा क्वेश्चन देखु देखु ही आपको काटिदेली आ रहा किए फोर रहा यहाँ ही मोर हो रईट आंसर मिरर इमेज एत आखि खोलिक बंद कर खोल आप आंसर सल्यूशन भी देखो मैक्सिमम थ्री रू फोर सेकेंड लगे मुझे बारंबार प्राक्ट भी कई वाश देखते भिड दीटा आप थे क्लीयर होना वेस्ट पेपर कटिंग पेपर फोल्डिंग वेस्ट क्वेश्चन टिके मुंड खटे खट मुंड आवश्यकता ना ये जगह एक्चुअली हाफ सर्कल देखिए गोटे कमेडी टाइप रोचे आम जो मैंने काकटपुर एरिया थे गोपीकांदपुर हाईस्कल बहुत कम पिला थे डिटेल कही रखे आम जो सार थे से आम फर्स्ट क्लास जाइए क्लास एट्रे क्लास एट्रे आम जस्ट गोटे ये कला भाया कहले कि गरम हो कौन पीले भल हम ना सार निजे कहले कि मत गोटे हाफ सर्कल दरकार गोटे फुल सर्कल दरकार गोटे हाफ सर्कल ए दरकार गोटे हाफ सर्कल गोटे फुल सर्कल गोटे हाफ सर्कल ए तापर गोटे हाफ सर्कल गोटे फुल सर्कल तापर 90 डिग्री ए दरकार सार कहले कि बहुत जोर से गरम हो मत ए जिनसा हिं दरकार से जिनसा कौन ना से जिनसा हूँ कोका कोला पचर आपको सार कही तो ये जो मुझे हाफ सर्कल कहली ना से जगार ही मोर से जिनसा मन पड़ ओके ए जगार मुझे क्वेश्चन कर रखुचे कौन दे चूज द फिगर हूँ मोस्ट बी क्लोज टू अरेसन देख ए जगार कौन है ना आप दीपट सैड को फास्ट फोल्ड कर दीपट सैड को कौन कर फोल्ड कर यापर मु कौन करी ना आपको पुणी भांगिक भितर को आनी पुणी भांग भितर को आनी कौन कर मझीर आपको फोल्ड कर मझीर आपको मुझ फोल्ड कर देखते यही टाइप आप भितर को आसी मझीर मुझे आपको फोल्ड करापर पुणी कौन कर तल को डाउन कर टाइप रहा मुझे आप पेपर फोल्डिंग एवं पेपर कटिंग पढ़े थी ना से जगह आप गोटे ट्रिक कही कि जो आप लास्ट बंद करेंगे से फास्ट खोल तो यही जो लास्ट बंद कर फास्ट खोल तर मोर इमेजा यही टाइप फॉर्मेशन रही है जो पुणी फर्दर मुझे कौन करी आपको जो व्वैट कर खोलि यहाँ जो बंद करना यहाँ जो मुझे खोल एटा एमती होता तो ये इमेज को आम खोल तो मोर ए जगार भी गोटे इमेज फर्मेसन हम ए जगार भी गोटे इमेज फर्मेसन हम ए जगह गोटे ये कर्णर भी मोर गोटे इमेज फर्मेसन तापर देखो जो यहाँ को भी खोली आपंकर ए जगार भी आप गोटे इमेज फर्मेसन रही ना जो आपको टोटाल फोल्ड करदेवि ए जगार गोटे आसी ए जगार गोटे आसे बर्तमान देखो कि यो फिगरटा आपंकर कौटी रही फिगरटा सेन्टर चारिटा थी सेन्टर चार्टा कहार कहार अच्छी सेन्टर चार्टा आर ना सेन्टर चार्टा आर अच्छी आर अच्छी आर अच्छी ये कितने सैड रे आर ना आर भी ना काटि दिखे अप्सन तीन हो रईट आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन ये क्वेश्चन को आप पेन एंड पेपर भी आवश्यक पड़े ना देख ये जगह फास्ट देखिए तीन टा स्टेज ना तीन टा फोल्ड मैंने इजी करेंगे किसी असुविधा ना उपर तल को सैड को दीटा कट मराई है मुझे पेपर को फोल्ड करी ए जगह मोर गोटे कट आस ए जगह गोटे कट आस पुणी जो पेपर को फोल्ड करी ए जगह गोटे कट आस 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 जोटा कि ऑप्शन फोर हो रहा राइट आंसर किसी आवश्यक ना देखा ही जना पड़ जा कौटा हम बोलिए आप आंसर एक्चुअली केमी चेंज भी कहते एक्चुअली कलर टा बहुत थोड़ा ट्राए कर कलर चेंज करने कलर चेंज ही होने ना यहाँ इंपोर्टेंट क्वेश्चन अच्छे केत क्वेश्चन फाइंड आउट कर
କେତେଜଣ ଏହାର ଆନ୍ସର କରିପାରିବେ? ଯେଉଁମାନେ ବି କରିପାରୁଛି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଫାଷ୍ଟ 15 ନମ୍ବର ଆନ୍ସର ଜଣାନ୍ତୁ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଗୋଟେ ହାର୍ଟଟା ଦେବି, ତ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ହାର୍ଟ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିଦେବି। ଆକ୍ଚୁଆଲି ହାର୍ଟଟା ହଉନି ଭଲ ଆ ଭିତରେ, ଏଇ ଯେଉଁ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଫିଗର, ଏମ୍ବେଡ୍ ଫିଗର ରହିଲା, ତ ଏଇ ଫିଗରଟା ଆପଣଙ୍କର ଏ ଇମେଜ୍ରେ କେଉଁଠି ଦେଖାଯାଉଛି, ଚାରିଟା ଅଲ୍ଟରନେଟିଭ୍ରେ କେଉଁଠି ଦେଖାଯାଉଛି, କେଉଁଠି ଦେଖାଯାଉଛି? ଟିକେ ମନର ଆଖିରୁ ଦେଖ ତ, ମନର ଆଖିରୁ ଦେଖ ତ, ମନର ଆଖିରୁ ଦେଖ ତ, ଦେଖାଗଲା ଏ ଭିତରେ ଆଉ କେଉଁଠି ବି ଆପଣମାନେ ପାଇବେ ନା। ତା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର କେତେ ହେଇଯିବ? ଅପସନ୍ ଏ ହେଇଯିବ ଏହାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ହେଲା, ଦେଖନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଆପଣଙ୍କର 15ଟି କୋଶ୍ଚିନ୍ ସୁହା ହେଇସାରିଲାଣି, ତ ଏ 15 କେଉଁ ମାନଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ, ଏ 15 କେଉଁ ମାନଙ୍କର 15ଟା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ଅଛି କି? ଆଇ ଥିଙ୍କ ବହୁତ ପିଲାଙ୍କର 15 ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ଥିବ। ତାପରେ ଦେଖିବା କି ଆପଣଙ୍କ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ, ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ପୁରା ଛୋଟ ଜିନିଷ କିନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ ତରବରେ ଏଇଟାକୁ ଭୁଲ କରିକି ଆସିବେ। ଆପଣମାନେ ଟ୍ରାଏ କରିବେ କି ଭୁଲ ନ କରିବା ପାଇଁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହୁଛି ଆପଣମାନେ ହିଁ ଟ୍ରାଏ କରିବେ ଏହାକୁ ଭୁଲ ନ କରିବା ପାଇଁ। କେମିତି କରିବେ? ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉଟ୍ ଦ ଅଲ୍ଟରନେଟିଭ୍ ଫିଗର ହୁଇଚ୍ କଣ୍ଟେନ୍ ଦ ଫିଗର ଏକ୍ସ ଆସ୍ ୱାଟ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଫିଗରଟା କେଉଁ ଫିଗର ରହିଛି, ଆପଣ କହିବେ ସାର୍ ଏତେ କ'ଣ କରିବାର ଅଛି ଯେ ଏ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେଇ ଦେଖାଯାଉଛି ବା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖାଯାଉଛି, ଓକେ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଉ କ'ଣ ଏତେ ଡେରି କାହିଁକି ହେବ? ଠିକ୍ ଆନ୍ସର ଅପସନ୍ ଏ ହେବ, ଠିକ୍ ଆନ୍ସର, ଓକେ ଠିକ୍ ଅଛି। ଆନ୍ସର କି ରିଲିଜ୍ ହେଲା? ଆନ୍ସର କିରେ ଦେଇଛି କି? ଅପସନ୍ ଟୁ, କାରଣ ଅପସନ୍ ଜିରୋ ଯେହେତୁ ଆପଣ ୱାନ୍ ମାରିଛନ୍ତି ତ -2.5 ପାଇକି ଆସିଲେ, -0.25 ପାଇକି ଆସିଲେ। ଏରେ ନାରଣ କ'ଣ ହେଲା ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଇ ଯେଉଁ ଆଙ୍ଗେଲଟା ଦେଇଛନ୍ତି ଟିକେ ଆପଣଙ୍କର ସାଇଡ୍ ୱାଇଜ୍ ଅଛି ନା, ଏ ଜାଗାରେ ପୁରା ସିଧା ଲାଗିକି ଅଛି ନା, ଯଦି ମୁଁ ଆକୁ ଏକ୍ସଟେଣ୍ଡ କରିବି ଗୋଟେ ବକ୍ସ ହିସାବରେ କରୁଛି ତ ଆପଣ ଟିକେ ଛାଡ଼ିକି ରହିବ ନା, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା ଲାଗିକି ଅଛି, ଏଇ ଯେଉଁ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଆପଣ ଟିକେ ଛାଡ଼ିକି ରହିଲା ଭଳିଆ ଲାଗୁଛି ନା, ହଁ କି ନା କୁହନ୍ତୁ? ତ ତାହେଲେ ଆପଣ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର କେଉଁଟା ହବ? ଅପସନ୍ ବି ହବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର, ତ ଭୁଲରେ ବି ଅପସନ୍ ଏକୁ ଟିକ୍ କରିକି ଆସିବା ନାହିଁ, କାରଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଏକ୍ସାମରେ ଆପଣ ମାଇଣ୍ଡକୁ ସେଟ୍ କରିଥାଏ, ଆପଣ ସବୁବେଳେ ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତି କି କେତେ କମ୍ ସମୟ ଭିତରେ ମୁଁ ଅଧିକା କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆଟେଣ୍ଡ କରିକି ଆସିବି, ତ ସେଇ ଟାଇପ୍ର ଆପଣଙ୍କ ଆଖିକୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯେଉଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସେ ନା ଆପଣ ସେଇଟାକୁ କରିକି ଆସନ୍ତି। ଏକ୍ସାମିନର ଆପଣଙ୍କ ଆଖିକୁ ଜାଣିଶୁଣି ଆପଣଙ୍କୁ ଭୁଲ କୋଶ୍ଚିନ୍ଟା ଆଗକୁ ଦେଇଥାଏ, ଭୁଲ ଅପସନ୍ଟା ଆଗକୁ ଦେଇଥାଏ, ଇଏ ଭୁଲକୁ ଯେମିତି ବାରମ୍ବାର ନ ହୁଏ ସେଥିପ୍ରତି ମାଇଣ୍ଡରେ ଧ୍ୟାନ ଦେବେ। ହେଲା, ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା କି ଆପଣଙ୍କର ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍, କୋଶ୍ଚିନ୍ ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଅଛି, ଆପଣମାନେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଜିନିଷରେ ମିଷ୍ଟେକ୍ କରିକି ଆସିଲେ ସେଇ ଟାଇପ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ସେଟ୍ କରାହେଇଛି। ଓକେ, 40x3 2x22 36 58 92, ଆପଣ କହିବେ କି ଏ ଜାଗାରେ ତ ଫ୍ରାକ୍ସନ୍ ଅଛି, ମୋତେ ତାକୁ ଫେଡ଼ିଲେ ଜଣାପଡ଼ୁନି, ମୁଁ କ'ଣ କରିବି? ଏଇଟାକୁ ଫେଡ଼ିଦେଲେ ମୋର ଆନ୍ସର୍ ଆସିଗଲା କେତେ? 14। ଏଇଟାକୁ ଫେଡ଼ିଦେଲେ ମୋର ଆନ୍ସର୍ ଆସିଗଲା 22। ଏଇଟାକୁ ଫେଡ଼ିଦେଲେ 22 ଆସିଲା ନା 24 ଆସିଲା, ଭୁଲ କହିଲି ଟିକେ, ଏଇଟା ଗଲା କେତେ ଆପଣ? ଠିକ୍ ଅଛି, 22 ଆସିଲା, ଏକୁ ଫେଡ଼ିଦେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଆସିଲା କେତେ? ଆପଣଙ୍କର ଆସିଗଲା 34 ଆସିଗଲା ବୋଧେ, ଆଇ ଥିଙ୍କ 34 ଆସିଗଲା। ଏମାନେ ଗୋଟେ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ପାଟର୍ନ ରହିଲେ କି? ଏମାନଙ୍କ ଭିତରେ ପାଟର୍ନ ଖୋଜିବେ, 22 14, ତାପରେ ଏ ଜାଗାରେ 22 8 ବଢ଼ିଲେ କିନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ 12 ବଢ଼ିଯାଉଛି, ତ ଏଇ ଗୋଟେ ପାଟର୍ନରେ ମୋର ଆସୁନାହିଁ। ତାପରେ 16 ବଢ଼େଇଦେବା, 16 ବଢ଼େଇଦେଲେ ଏଇଟା କେତେ ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କର? 40 ହେଇଯିବ, 16 ବଢ଼େଇଦେଲେ କେତେ ହେଇଯିବ? 50 ହେଇଯିବ ନା, ତ 50 ମିଶେଇଦେଲେ 142 ହେଉଛି, ତ 142 ଅପସନ୍ ଦେ, ତାହେଲେ କେଉଁଠା ହବ ଆନ୍ସର? ଟିକେ ଆମକୁ ଟିକେ ଗଡ଼ବଡ଼ ଟାଇପ୍ର ଲାଗୁଛି, ଦେଖିବା ଅଲଗା କିଛି ପାଟର୍ନକୁ ଫଲୋ କରିଛି କି, ଦେଖିବା 40x3 କି ମୁଁ କ'ଣ କରୁଛି, ଦେଢ଼ ଗୁଣା କରୁଛି, ଦେଢ଼ ଗୁଣା ଅର୍ଥ କେଳେ କେତେ? 3x2 କରୁଛି, ତା ଦେହରେ ମୁଁ 2 ମିଶାଉଛି, କେତେ ହେଲା ଆନ୍ସର ମୋତେ କୁହନ୍ତୁ? 22 ହେଲା, 22 କି ମୁଁ ସେମିତି 3x2 ଗୁଣୁଛି ପ୍ଲସ 3 ମିଶାଉଛି, ଆନ୍ସର କେତେ ହେଲା ମୋତେ କୁହନ୍ତୁ? 36, 2ରେ କାଟିଦେଲେ କେତେ ହେଲା? 11, 11 33 3 36, 36ରେ ମୁଁ ସେମିତି 3x2 ଗୁଣୁଛି ପ୍ଲସ 4 ମିଶାଉଛି, ମୋ ଆନ୍ସର କେତେ ହେଇଗଲା କୁହନ୍ତୁ? 18 3 54 58। ତାପରେ ସେଇ ହିସାବରେ 58 ମୁଁ କେତେ ମିଶାଇବି? 5 ମିଶାଇବି, ତାପରେ 92 ଆସିବ, 92 × 3x2 ପ୍ଲସ କେତେ ମିଶାଇବି? 6 ମିଶାଇବି, ଆନ୍ସର କେତେ ଆସିବ? ଆନ୍ସର କେତେ ଆସିବ? 144, 144 ଅପସନ୍ ଏ ହେଇଛି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଆର ପାଟର୍ନ ଆକ୍ଚୁଆଲି ରହୁଛି 40x3 × 1.5 + 2, 1.5 + 2 ଗୋଟେ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ନମ୍ବର ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଉଛି, ସିରିଏଲି ୱାଇଜ୍ ଆପଣଙ୍କର ଆଡ୍ ହେଇଯାଉଛି ନେକ୍ସଟ ନମ୍ବରର। ତାପରେ ଦେଖିବା କି ଆପଣଙ୍କର ନେକ୍ସଟ ପାଟର୍ନର କୋଶ୍ଚିନ୍, ଏଇଟା ମଧ୍ୟ ଆପଣ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ରହିଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖିବେ 6, ତାପରେ 20, ତାପରେ 6ରୁ 20 ସଡନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଇନକ୍ରିଜମେଣ୍ଟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଲା। ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କର ଆପ୍ରୋକ୍ସିମେଟ୍ ଆସିଯାଉଛି କେତେ? 74 ଆସିଯାଉଛି,
ଏହିପରି ହିସାବରେ ଆପଣଙ୍କର ଇନକ୍ରିମେଣ୍ଟଟା ବଢ଼ି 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 ଚାଲୁଛି। ପୁଣି ଯଦି ଆମେ ଏ ଜାଗାରେ ଦେଖିବା ଆପଣଙ୍କର ଇନକ୍ରିମେଣ୍ଟ ହେଇଯାଉଛି 330। ଆପଣଙ୍କର ଟର୍ନ ପର ଟର୍ନ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ବଢ଼ି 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 ଚାଲିଛି, କୁଛ ତ ଗଡ଼ବଡ଼ ହେଇ ହବ। ଓକେ, ତା ମାନେ ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କର ଆଡ଼ିସନ୍ ହେଇନି, କ'ଣ ହେଇଛି ମଲ୍ଟିପ୍ଲିକେସନ୍ରେ ସିରିଜ୍ଟି ଚାଲୁଛି। ଓକେ, ମଲ୍ଟିପ୍ଲିକେସନ୍ରେ କ'ଣ କେମିତି ଚାଲୁଛି, ଦୁଇ ରହିଲା, ଦୁଇରୁ ଆଠ କେମିତି ହେଲା, ମୁଁ ଆକୁ କ'ଣ କରୁଛି ଦୁଇକୁ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଯୋଉ ଦୁଇରୁ ଆଠ କେମିତି ହେଲା ସେଇଟା ହେଉଛି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ମୁଁ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ ସିକ୍ସ କରିପାରିବି, ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ ସିକ୍ସ ହେଇଯାଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଏଇଟ୍, ତାପରେ ଏଇଟ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଟୁ ପ୍ଲସ୍ ଟୁଏଲ୍ଭ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ 28, 28 ଇଣ୍ଟୁ ଥ୍ରୀ ପ୍ଲସ୍ 18 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର 102। ତାପରେ ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର 102 ଇଣ୍ଟୁ ଚାରି ପ୍ଲସ୍ କରୁଛି 24 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 432। ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟନ୍ କେତେ ଆସିବ 432 ଇଣ୍ଟୁ 5 ପ୍ଲସ୍ କେତେ ଆସିବ ଆପଣଙ୍କର 30, ଯାହାର କି ଆନ୍ସର ଆସିଯିବ ଆପଣଙ୍କର କେତେ 2190, କେତେ ଆସିଯିବ 2190, ଅପସନ୍ ସି ହେଇଯିବ ଏହାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ଏ ପାଟର୍ଣ୍ଣଟା ବୁଝିହେଲା ତ, ବୁଝିହେଲା କି ନାହିଁ କୁହନ୍ତୁ। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କହୁଛି ବା ନେକ୍ସଟ କୋଡିଂ ଡିକୋଡିଂ ଆସିଲା। କୋଡିଂ ଡିକୋଡିଂ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଅଛି, ଆଇ ଥିଙ୍କ ଆପଣମାନେ ଏହାର ଆନ୍ସର ଦେଖୁ ଦେଖୁ ଆପଣଙ୍କର ସଲ୍ୟୁସନ୍ ସରିବ। ଏ ଜାଗା ଦେଇଛି ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ, ଯଦି ଆପଣମାନେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖି ଜାଣିପାରୁନାହାନ୍ତି, ଯେଉଁ କୋଡିଂ ଡିକୋଡିଂ ଜାଣି ନ ପାରିବେ ତାକୁ ଲେଖିଦେଲେ ଆପଣମାନେ ତାକୁ ଆରାମରେ ଜାଣିପାରିବେ। ତାକୁ ଲେଖି ରଖୁଛି, ବସ୍ ଗୋଟିଏ ଲେଖିଦେଲେ ଆପଣମାନେ ପାଟର୍ଣ୍ଣଟା ଅଟୋମେଟିକ୍ ଜାଣିପାରିବେ। ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଏ କେମିତି ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଆଇ ଡି ଟି ୟୁ ଭିଇ ସି ଏନ୍ ରହୁଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଜାଗାରେ ମୁଁ ଲେଖୁ ଲେଖୁ ଜାଣିପାରିଲି କି ଡିଆଇଟା ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛି, ଏ ଜାଗାରେ ବି ଏ ତିନିଟା ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛନ୍ତି, ବୁଝିହେଲା। ଏ ଜାଗାରେ ଏସ୍ ପରେ ଟି, ଟି ପରେ ୟୁ, ଏ ପରେ ବି, ତାମାନେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଚାଲେ ସରିଗଲା। ସେଇ ହିସାବରେ ଥର୍ଡ଼ ଡେର କୋଡ଼ିଂ କେତେ ରହିବ, ଥର୍ଡ଼ ଡେ, ତ ଇଏ ଫାର୍ଷ୍ଟ ରହିବେ, ତିନିଟାକ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବେ, ୱାଇ ଏ ଡି ଆସିଯିବ, ଏ ଜାଗାରେ ଏଚ୍ ଏ ଟି ଆସିଯିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ତ ଅପସନ୍ ଏଲିମିନେସନ୍ ମେଥଡ଼କୁ ଟ୍ରାଏ କରିବା, ତ ଏତିକି କରିକି ବି ଅପସନ୍ ଏଲିମିନେସନ୍ ମେଥଡ଼କୁ ଟ୍ରାଏ କଲେ ବି ଆପଣଙ୍କର ଆନ୍ସର ଆସିଯିବ। ଲାଷ୍ଟକୁ ଆପଣଙ୍କର କିଏ ଦରକାର, ଡି ଦରକାର, ଏଇ ଜାଗାରେ ହିଁ କେବଳ ଆପଣଙ୍କର ଡି ରହିଛି, ମୋତେ ଆଉ ଆଗକୁ କିଛି କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ, ଅପସନ୍ ସି ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। ବେଶୀ ଖୋଜି ଖୋଜି କେତେ ଖୋଜିବେ, ଟ୍ରାଏ କରିବେ କି ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୋର ଅଲ୍ଟର ଚେଞ୍ଜ କଲେ କିଛି ହେଇଯାଉଛି କି, ଯଦି ହେଇଯାଉଛି ସାତି କାଟନ୍ତୁ, ମୋ ପାଇଁ ଟାଇମ୍ ନାହିଁ, ଆଗକୁ ଅଧିକା କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କରିବାର ଅଛି। ତାପରେ ଦେଖିବା କି ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ଏଇଟା ତ ପୁରା ଇଜି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ରହିଛି, ଆପଣମାନେ ଏହାର ଆନ୍ସର ଅଟୋମେଟିକ୍ କରିପାରିବେ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, ବହୁତ ହିଁ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ରହିଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏହାର କୋଡିଂ ଦେଇଛି କ'ଣ ଆପଣଙ୍କର କେ ବି ଡି କ୍ୟୁ ଏଚ୍ କ'ଣ ଦେଇଛି, ଆପଣଙ୍କୁ ପଚାରିଲା କି କୁଲର୍ର, କୁଲର୍ର କୋଡିଂ କ'ଣ ରହିବ, ଏଚ୍ର କୋଡିଂ, ଏଚ୍ ପରେ କେତେ ଆସି କେ, ଏଚ୍ର କୋଡିଂ କେତେ ଲେଖନ୍ତୁ, ତ ଏଚ୍ ହେଉଛି 8, ଏଇଟା ହେଉଛି 5, ଏଇଟା ହେଉଛି 1, ଏଇଟା ହେଉଛି 20, ଏଇଟା ହେଉଛି 5, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଆର 18, ଆର 18, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର କେତେ, କେ କେତେ ହେଲା କୁହନ୍ତୁ, କେ ଆପଣଙ୍କର ହେଇଗଲା ଏଲ୍ 11, କେ ହେଇଗଲା କେତେ ଆପଣଙ୍କର ଏଲ୍ 12, କେ ହେଲା 11 ହେଲା ଏଚ୍ ଆଇ ଜେ କେ, ଠିକ୍ ଅଛି ଏଲ୍ 12 ନା ଏଲ୍ 12, ଏଇଟା ଆସିଗଲା କେତେ ଆପଣଙ୍କର 2, ଏଇଟା ଆସିଗଲା କେତେ ଆପଣଙ୍କର 4, ଏଇଟା କେତେ ଆସିଗଲା ଆପଣଙ୍କର 17, ଏଇଟା କେତେ ଆସିଗଲା 8, ଏଇଟା କେତେ ଆସିଗଲା ଆପଣଙ୍କର କେତେ କୁହନ୍ତୁ 15 ଆସିଗଲା ନା, ଏଇଟା କେତେ ଆସିଗଲା ଆପଣଙ୍କର 15 ଆସିଗଲା। ତାହେଲେ ଏ ଜାଗାରେ ଗୋଟେ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ପାଟର୍ଣ୍ଣକୁ ଫଲୋ କଲା ନା, ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ଲସ୍ 3 ହେଇଛି, ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କର ମାଇନସ୍ 3 ହେଇଛି, ଏ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ଲସ୍ 3, ଏ ଜାଗାରେ ମାଇନସ୍ 3, ଏ ଜାଗାରେ ପ୍ଲସ୍ 3, ଏ ଜାଗାରେ ମାଇନସ୍ 3। ସିମିଲାରଲି ଏଇ ପାଟର୍ଣ୍ଣ କଥାକୁ ଯଦି ମୁଁ ଫୋକସ୍ କରିବି, ଫଲୋ କରିବି, ଫାର୍ଷ୍ଟ 3 ଆସିବ, ଏଇଟା ହେଉଛି 3, 15, ତାପରେ ହେଉଛି ଏଇଟା କେତେ ଆପଣଙ୍କର 15, ଏଲ୍ 12, ଇ 5, ଆର 18, ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମର 3 ବଢ଼ିବ, 3 ହେଲେ 7, 7 ହେଇଯିବ କେତେ ଆପଣ ଜି 7, ଓ ଓରୁ କେତେ ହେବ 3 କମିଯିବ 12, ଏଲ୍ 12, ଆଦେହରେ 3 ବଢ଼ିବ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ହେଇଯିବ କେତେ ଆପଣଙ୍କର ଆର 18, ଆଦେହରେ 3 କମିବ 9 ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆଇ, ଇରୁ 8 ହେଲେ, 8 ହେଲେ ଏଚ୍ ହେବ, ଆରୁ 3 କମିଲେ 15 ହେବ ଯେଉଁଟାକି ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଓର, ତାହେଲେ ଜି ହେଲେ ଦେଖନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଭୁଲ ଲେଖିଦେଲି କି, ଏଇଟା ଭୁଲ ହେଲା ନା, ଏଇଟା 3 ପରେ 3 ବଢ଼ିବ ନା, 6 ହେଲେ ଏଫ୍ ରହିବ, ଏଫ୍ ଏ ଏଫ୍ ରହିବ, ଏଫ୍ ଏ ଏଲ୍ ଏ ଆର୍ ଆଇ, ଏଫ୍ ଏ ଏଲ୍ ଏ ଆର୍ ଆଇ ଏଚ୍ ଓ, ଅପସନ୍ ଡି ହେଇଯିବ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର। କୋଡ଼ି କଲର୍ ଟିକେ ମେ ବି ଟାଇମ୍ ନେଇପାରିଲି, ସରି ସେଥିପାଇଁ ହେଲା। ତାପରେ ଦେଖିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ, ଏଇଟା ହେଉଛି ବଢ଼ିଆ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅଛି, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଆରିଥମେଟିକ୍ ରିଜନିଂର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍।
ए मैन अच्छे 480 गोटे मैन पाई कितना अच्छे 480 टाँचा अच्छे डायमेनसन से आप रुपी नोट अच्छे 5 रुपी नोट अच्छी आपको 10 रुपी नोट अच्छे कि समस्त नोट कौन रही है इक्वाल अमाउंट रही है व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ नोट तेल से जगह आप टोटल नंबर ऑफ नोट के रही तो ये जगह कौन देखिए ना मोर 1 रुपी नोट के रही ना 1 रुपी नोट जितकी अच्छी 5 रुपी नोट से अच्छी 10 रुपी नोट भी से रही है तो मुझे कि मोर सबुत के रही ना एक्स परिमाण रही है मोर 1 रुपी नोट एक्स है तार भैल्यू हूँ कैसे 1 इंटू एक्स दैट इज एक्स 5 रुपी नोट एक्स अच्छी तार भैल्यू कैसे 5 एक्स 10 रुपी नोट एक्स अच्छी तार भैल्यू कैसे 10 एक्स ए समस्त भैल्यू हूँ कैसे 16 एक्स 16 एक्स रैल्यू हूँ कैसे 480 एक्स रैल्यू हो कैसे 30 एक्स रैल्यू कैसे 30 ताने मोर 1 रुपी 30 अच्छे 5 रुपी 30 अच्छी 10 रुपी 30 अच्छे टोटल मोर के नोट हो गला 90 नोट ऑप्शन डी हो रईट आंसर तापर देखा काउंटिंग फिगर काउंटिंग फिगर ए जगह देखिए देख जी ये जगह ट्रायंगल दे था ना ट्रायंगल देते ना आप आराम से करदे था यहाँ गोटे रूल एंड रेगुलेशन भी अच्छी देखी देते दे कतरा अच्छी 1 2 3 4 अच्छी 4 2 8 हम 8 8 16 8 24 8 32 2 64 कमन सैड के गोटे 2 3 4 5 6 अच्छी 6 2 12 अच्छी 12 पुणी आड करते एक्सट्रा कमन लाइन के 3 4 करते देन आप आंसर बाहर था कि जगह स्क्वायर पचार तो बर्तन आप देखा जातेटा स्क्वायर कहतु तो ये टाइप रारटा स्क्वायर देखा उपर हाँ कि ना फास्ट कहतु कतरा है रईट आंसर ये 24 मुझे गोटे मुझे गणी गणी कौन फर्स्ट रो आसा 4 सेकेंड रो आसा 4 टोटाल मोर बड़ फिगर हो गला 8 मझे देखा कि ना गोटे 2 3 देखा ना आड करा दी टिके स्क्वायर के देखा गोटे बड़ स्क्वायर दी टिके नवा पुणी गोटे बड़ स्क्वायर नवा पुणी आउ गोटे बड़ स्क्वायर नवा कतरा 3 पाइल बर्तमान ये सब देखी पाइले तो आपड़ जदि न देखी पाइले कौन टा देखे मुझे कहीं कल आप देखते है गला बर्तमान मोर के सर जो 14 बाहर आप 24 कहले मुझे आहरी गण देखते ये जो फिगर देखते मझे के रहा गोटे के रहा 2 के रहा 3 के रहा 4 आठ बड़ 4 देखत ऊपर को देखत गोटे 2 3 तले भी देखत गोटे 2 3 आउ 6 मुझे आड कर तेल बर्तमान मिसई दिव कतला 24 है तो 24 ऑप्शन सी है राइट आंसर नेक्स्ट देखा कौन दीजिए हाउ मेनी रेक्टांगल आर इन द फिगर तो एथिरे आपनकर केतरा रेक्टांगल रहछि एहर राइट आंसर जल्दी क्विक आंसर कहत मन राखि देखु मन राखि देखे आप सब आंसर फाइंड आउट हो पार देख ए जगह यह फिगर गोटे ये तो फास्ट मोर गोटे बड़ फिगर आसीगला 2 3 4 5 6 टोटाल बर्तमान सुधा मुझे पाईगली 6 फिगर पाई सर आप 10 फिगर केमी कह रईट आंसर हम 10 केमी 10 को काउंट करवा देख फास्ट मुझे 10 पाईगली 6 पाइल तापर एटा गोटे रखिली से हिसाब से यहीटा गोटे रोलटा ताकू लिखिल बर्तमान जदि एगारटा न था कि एगारटा न था आपण मैंने ये गोटे फिगर पाई ताको आड कर जदि आपणकर 11 न था कि 11 न था आप टाइप आउ गोटे फिगर भी पाई सबको आड कर दि 10 फिगर ऑप्शन 3 हो रहा है नेक्स्ट देख बर्तमान देखिए कि आपंकर जो रहा कि फिगर जो रहा कि आप डाइस रिलेटेड क्वेश्चन क्यूब रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आई है नेक्स्ट क्लास क्यूब रिलेटेड क्वेश्चन मुझे आप 2 पोजीशन ऑफ डाइस आर शोन इन बिलो हाउ मेनी पॉइंट आर तो ए जगह देखो 5 अपोजिट के अच्छे ए जगह कमन पॉइंट 2 अच्छे ए जगह भी कमन पॉइंट 2 रही ए जगह आप कमन पॉइंट 1 अच्छे ए जगह भी आप कमन पॉइंट 1 अच्छे तो ए जगह कौन रहा आप दुईटा सेम साइड रही आज जी रहा से ही आप अपोजिट साइड से ही कौन कर अपोजिट साइड रो 5 अपोजिट किए रहा 4 रहा ऑप्शन डी हो रहा राइट आंसर नेक्स्ट देखिए ये क्वेश्चन को टिके भलसे देखिए ये आप बहुत ही इंपोर्टेंट अच्छे है देख जिते मुझे फिगर को सब मर्ज करी तो मोर एम समस्ते फेस को लग लगिक रही टाइप गोटे रेस करके ये गोटे
तापरे आ गोटे ए टाइप रहिबो हला आ गोटे ए टाइप रहिबो तो ए माने समस्त परस्पर फेस करिके रहिबे ये फर्स्ट फिगर देखिले मोर जणा पनी फेस कर रही छथि बे तापरे ये फिगर को भी देखिले कि मोर से माने तो कंप्लीट रहु ना थे ना ए जगह अपन को फंका रहि छ तले अपन को 2 आंसर रहले 3 आंसर रहला ये दिटा मोर आंसर होबर चांसेस रहि छ हला कहार अपोजिट रे की रहि ना गोटे व्हाइट फेस रो अपोजिट रे ओटे रहिबो एवं ये जो रहिले कि आपणकर ए मानक अपोजिट रे गोटे व्हाइट फेस रहि व्हाइट फेस अपोजिट आपणकर व्हाइट फेस ताहाले एथिरे मु कंडीशन कोन कोन पाइले ना मु एट ए टाइम मोर तीनटा व्हाइट फेस को देखि पाइ तीनटा व्हाइट फेस को मु देखि पारि नचेत गोटे कोन करबि ए ए मानकर जो चारिटा मिसै गोटे फेस को देखि पारिबि गोटे व्हाइट फेस को भी देखि पारिबि ओरे डॉट को भी देखि पारि ताहाले ए मानक भितर पॉसिबिलिटी के रहिबो आपणकर 2 आउट 3 रहिबे यार पॉसिबिलिटी त राइट आंसर कोन हिचो ऑप्शन सी हिच यार राइट आंसर ओनली 2 एंड 3 रहिबार राइट आंसर तो ये थिला ओवरऑल अपन भाई 25 टी क्वेश्चन हैना आई थिंक ओडी मैं भूल करनी था कुछ नहीं किछ नहीं ठीक अछि 25 टा क्वेश्चन कर तो 25 रो अपन माने केते मार्क रखिले 25 रो अपन माने केते मार्क रखिले सेड कमेंट बॉक्स से जणाइबे एवं जति अपन को ये वीडियो टी भलो लागिछ अपन को जति मनुगो जति केछि आसुछि नहीं वीडियो गोटे लाइक डिजर्व करुछि ताहले अपन माने लाइक करतो आउ फर्स्ट टाइम में जो चैनल को विजिट कर नहीं आम ये चैनल को सब्सक्राइब कले किसी शिखब ताल सब्सक्राइब करूँ नचे सब्सक्राइब करार भी नहीं आपड़ एकपर हिसाब से जो मन हम विजिट कर क्लासेस देखिपे धन्यवाद।